तेज गर्मी से परेशान एक आदमी ने अपने पूरे शरीर पर बर्फ बांध ली, लेकिन उसके शरीर की गर्मी से सारी बर्फ पिघल गई। फिर उसने सोचा, क्यों ना फ्रिज के अंदर बैठ जाऊं। वो फ्रिज में घुस गया, लेकिन उसके शरीर की गर्मी से फ्रिज ही जल गया। गुस्से से आदमी का खून खौलने लगा। तभी उसका हाथी दोस्त अपनी पीठ पर बर्फ का घर लेकर आ गया। आदमी उस बर्फ के घर में बैठकर चैन की सांस लेने लगा, लेकिन बेचारा हाथी रोने लगा, क्योंकि आपने अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।